भाभी जी, ओ चौड़े मुंह वाली भाभी जी, आपके गोलू मोलू हमारा लड़का खोपड़ी तो डरिन फिर से करो, फिर से करो। का ये जो कर रहे थे, फिर से करो। आपके गोलू मोलू हमारा लड़का खोपड़ी तो डरिन। अरे वाह, अरे वाह, फिर से। भाभी जी आप बहुत बदतमीज है।